तो आज हम जा रहे अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो गाइज आज हम नए सफ़र पर निकले हैं पहाड़ों की तरफ, वहाँ जहाँ सुकून है, खामोशी है और कुदरत की खूबसूरती जो इंसान को अंदर से छू लेती है। हमारे कुछ खास साथी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। ये सफ़र आसान नहीं, लेकिन हर कदम के साथ एक नया नज़ारा, एक नया तजुर्बा हमारा इंतज़ार कर रहा है। नीचे आप देख सकते हैं खूबसूरत नदी। ये बहता हुआ पानी सिर्फ पत्थरों से टकराता नहीं, बल्कि दिल की थकन को भी बहा ले जाता है। ये वो जगह है जहाँ इंसान खुद को भूल जाता है और कुदरत से जुड़ जाता है। ये सिर्फ सफ़र नहीं, एक यादगार लम्हा है। हर पत्थर, हर पगडंडी एक नई कहानी सुनाती है। हमारे कुछ साथी ये डेंजरस वाला रास्ता क्रॉस करके वहाँ पे पहुँच चुके हैं। अभी हमें ये रास्ता क्रॉस करना ही है। कुछ देर पैदल चलने के बाद हमने यहाँ एक छोटा सा वक्फा लिया। हमारे साथ एक गाय भी है जिसको हम 6 महीने तक इसी खुली वादी में छोड़ देंगे। हम इस पुरसुकून झरने के किनारे बैठकर ठंडा मीठा पानी पी रहे हैं। यह आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत अंदाज से ये झरना भी बह रहा है। ये जो आप ऊपर एक नन्हा सा पौधा देख रहे हैं, ये मैंने अपने हाथों से लगाया है। बाकी आप इर्द गिर्द के नज़ारे भी देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत और लाजवाब नज़ारे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली इस वक्त हम पहाड़ी की चोटी पर पहुंच चुके हैं। हम इस वक्त एक दरख्त के साए में बैठे हैं, जहां ठंडी हवा हमें सुकून बख्श रही है। नीचे के नज़ारे आप खुद देख सकते हैं। हमारे कुछ साथी आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की तरफ आ रहे हैं। एक साहिब ने धूप से बचने के लिए छतरी भी लगा रखी है। आज बहुत तेज़ धूप है। कुदरत के इन हसीन मनाजिर में इंसान अपनी सारी थकन भूल जाता है। ये लम्हे हमेशा याद रहेंगे। तो गाइज़ इस वक्त हम काफ़ी थक चुके हैं। तो आज का ये वीडियो कैसे लगा? अगर अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिए। इससे आगे की जर्नी में नेक्स्ट व्लॉग में दिखाऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।